चलिए आज हम जानते हैं इस पौधे के बारे में जो आपके घर के आसपास बहुत आसानी से आपको दिख जाता है और इससे आप काफ़ी परेशान भी हो जाते हैं। उसके पत्ते कुछ इस तरह से होते हैं और इस पेड़ का नाम है, इस पौधे का नाम है लट जीरा, क्योंकि यह जीरे से भरा होता है। और इसका नाम है चिड़चिड़ा अपमार। यह दांतों के लिए बहुत अच्छा होता है, ठीक है। और यह कई बीमारियों में काम भी आता है। इसके छोटे छोटे इस तरह से पहले जीरे होते हैं, ये पूरा जीरों से भरा होता है, इसलिए इसका नाम लट जीरा है। और इस जीरे को कलेक्ट करके